एक जंगल में बहुत सारे पक्षी रहते थे। वे एक साथ खाना खाने जाते और शाम को घर वापस आ जाते। एक दिन उनके पेड़ के नीचे एक अजगर आ जाता है और वह वहां पर अपना घर बनाने लगता है और सभी पक्षी उसे देख लेते हैं और वह सोचते हैं ये यहाँ पर रहेगा तो हमारे बच्चों को भी खा जाएगा। इसीलिए वह सब मिलकर उसे चोंच मारकर वहां से भगा देते हैं। अब अजगर पूरे जंगल में जहाँ पर भी जाता कोई भी पक्षी उसे अपने पेड़ के नीचे घर नहीं बनाने देता और उसे चोंच मार मार कर भगा देता है। फिर अजगर दुखी हो जाता है और एक पेड़ के नीचे जाकर अपनी सारी बातें उगलने लगता है। तभी उन्हें एक चिड़िया सुन लेती है और वह अपने पेड़ के नीचे घर बनाने के लिए कहती है और अजगर उसके पेड़ के नीचे घर बना लेता है और उन दोनों में